तो माशाल्लाह हमने यहाँ चावल पकने के लिए रख दिए, आलू वाला पुलाव। तो माशाल्लाह हर चीज़ अंदर डाल दी, अब चावल पक रहे हैं। तो अभी बच्चों को खाना देते हैं, बच्चों को भूख लगी। तो माशाल्लाह हमारे चावल बन चुके हैं, अभी उतारते हैं दम। तो देखते हैं कि कैसे बने माशाल्लाह चावल। कुछ इस तरीके के बने माशाल्लाह अच्छे बने हैं। अभी बच्चों को खाना देते हैं माशाल्लाह चावल देखिए। क्या आ गया, मुर्गी को दाना डालना है, मुर्गी को बाजरा डालते हैं। तो साथ ही हमने माशाल्लाह कपड़े भी धो लिए थे, ये देखें कपड़े सूख जाएंगे अभी। हाँ जी, ये अब्दुर्रहमान जिद कर रहा मैं डालता हूँ, डालो मुर्गी को, वहाँ डाल दो।